हल्क, घर के लिए बड़ा फ्रिज लेकर आ, नहीं तो खाना बार बार खराब हो जाता है। ओए दुकानदार, सुन रहे, मुझे सबसे बड़ा और सबसे शानदार फ्रिज दिखा। ऐसा फ्रिज चाहिए कि पूरा गांव देखकर हैरान हो जाए। भाई ये फ्रिज 30 लाख का है। क्या 30 लाख का फ्रिज? फ्रिज है कि पूरा जहाज में? 30 लाख, ये ले। हाँ, देखो तुम्हारे लिए 30 लाख का फ्रिज लेकर आ गया हूँ। अरे वाह मेरे बेटे, जा इसे सही जगह सेट करके आ, आज से ठंडा ठंडा खाना मिलेगा। दोस्तों जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करो और कमेंट में आइडिया दो इस फ्रिज से कैसे निपटूं। अरे ये फ्रिज अपने आप क्यों हिल रहा है? ये तो खुद ही चालू हो गया। कहीं ये कोई जादुई फ्रिज तो नहीं? मैं इस फ्रिज का मालिक हूँ। अबे तू कौन है बे? और मेरी माँ को डराने की हिम्मत कैसे हुई? हल्क की माँ को कोई नहीं डराता, समझा? तक मैं इसका मेन बटन दबाकर देखता हूँ कि क्या होता है। अरे ये ले अपनी 30 लाख की फ्रिज।